Who will tell me what is Stefan's law? Who will tell me Stefan's law? Yes, Riddhi, bolo. Ma'am, heat and energy lost by an object per unit time per unit area is directly proportional to the fourth power of temperature, that is, E is directly proportional to T raised to power 4. Sigma T4. E is equal to sigma T4, that is the formula. Stefan's formula. Okay. Who will tell me Newton's law of cooling now? What's Newton's law of cooling? Yes, Kavya. It states that the loss of heat from body is directly proportional to the difference in temperature between the object and its surroundings. Yes. E proportional to T minus T naught. That rate of loss of heat from a body is directly proportional to difference in temperature of system and surroundings. Okay. Before we proceed further, okay. Now who will tell me what is Wien's displacement law? What is Wien's displacement law? Yes, students. What's Wien's displacement law? Kaun batayega? Divanshi, aap bataoge? Divanshi, would you like to? Assis, Wien's displacement law. Garv, what is Wien's displacement law? Garv, bolo. Japan Jot, aap sunao. Ma'am, lambda maximum is equal to B upon T. Lambda maximum is B by T. So in words, how can we state it? That maximum wavelength of black body radiations emitted by a body, that is inversely proportional to temperature. Okay. So lambda maximum is B by T. What is B here and what is its value? Who will tell me now? What is B and its value? Yes, Samriddhi. B is Wien's constant and its value is 2.898 into 10 to the power minus 3 meter Kelvin. Yes. 2.898 into 10 to the power minus 3 meter Kelvin. That is the value of Wien's constant. What are two applications of Wien's displacement law? Who will tell me now? What are the applications of Wien's displacement law? Yes. What about those who are not studying side by side? All the answers will be given by the same students always. Other students don't even speak up. Yes, Shreya, aap batao. Rinika, what are two applications, two uses of Wien's displacement law? Arshdeep, you tell. Okay, Ashutosh, haan, aap batao. Ma'am, we can find temperature of celestial bodies. Yes. And we can also discover new elements using this. मतलब दो चीजें हो गई ना. एक तो हम temperature निकाल सकते हैं अगर lambda दिया हुआ है और अगर temperature पता है हमें तो हम उस wavelength के according कौन सा element होना चाहिए उसको discover कर सकते हैं. Element को find भी कर सकते हैं. ठीक है. So these are two applications. Now I'm going to share exercise with you, NCERT exercise with you. Wait for a moment.
A geyser heats water flowing at the rate of 3 liters per minute from 27 degree to 77 degree Celsius. If the geyser operates on a gas burner, what is the rate of consumption of the fuel? If its heat of combustion is 4 into 10 raised to power 4 joule per gram. Rate of consumption of fuel matlab gram per second. Matlab gram mass chahiye per unit time chahiye. तो ये ऑलरेडी एक डाटा दिया हुआ है कि 1 ग्राम के लिए 4 × 10⁴ जूल. तो अब कितनी एनर्जी हो कॉरेस्पॉन्डिंग टू 3 लीटर्स ऑफ वाटर दैट इज गिवन इन द फर्स्ट स्टेटमेंट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस सी हाउ मच एनर्जी इज लिबरेटेड बाय द गीजर दैट हीट्स वाटर फ्लोइंग एट द रेट ऑफ 3 लीटर्स पर मिनट फ्रॉम दिस टू दिस डिग्री सेल्सियस. ठीक है, तो Q is equal to MC delta T we will be using. Q is equal to MC delta T. तो नोट करिए मास कितना है वाटर का. वाटर का मास है 3 लीटर इक्वलेंट टू 3 kg. तो लिखिए मास ऑफ वाटर इज 3 kg. चेंज इन टेम्परेचर 77 - 27 डिग्री सेल्सियस दैट इज 50 डिग्री सेल्सियस. एंड वी नो ऑलरेडी द स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर. अगर हमने पर केजी लिया है तो 4200 जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस विल बी द स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर. तो यूजिंग दिस डेटा लेट मी नोट डाउन द डेटा फर्स्ट देन आई विल बी सॉल्विंग हियर. तो यूजिंग ऑल दिस इंफॉर्मेशन वी विल बी फाइंडिंग द एनर्जी रिलीज्ड. ठीक है, अब दिया है रेट ऑफ कंजम्पशन इफ heat of combustion is 4 × 10⁴ joule per gram. ये साइड पे नोट कर लेते हैं. ठीक है, स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर यूज होगी 4200 joule per kg per degree Celsius. So Q is equal to MC delta T. ये जाउल में आ जाएगी एनर्जी आपके पास. ठीक है, यू विल गेट दिस एनर्जी इन जाउल. एंड आफ्टर दैट अब 1 ग्राम आफ्टर दैट यू विल जस्ट अप्लाई यूनिटरी मेथड. 1 ग्राम रिलीजेस दिस मच जाउल. ये जो आपका आंसर आएगा यहां पे दिया हुआ है 4 × 10⁴ जूल. ठीक है, और क्योंकि ये पर मिनट था 30 kg पर मिनट था इफ यू रिमेम्बर, तो इसलिए जो एनर्जी आई है रिलीज्ड ये भी पर मिनट आई है, ये भी पर मिनट है. तो उसको पहले आप पर सेकेंड कर लो. ठीक है, बिकॉज यू नो मास ऑफ वाटर था इतने लीटर्स पर मिनट, तो ये एनर्जी भी आपकी पर मिनट आई है. तो पहले हमें वो भी यूनिटरी मेथड लगाना पड़ेगा. इन 60 seconds द एनर्जी रिलीज्ड इज वट एवर यू आर गेटिंग. ये बताइए कितना आ रहा है पहले सॉल्व करके. ये आ रही है 63 × 10⁵. ठीक है, तो जितनी भी आ रही है 63 × 10⁵ जूल. तो इन 1 सेकेंड द एनर्जी इज 63 × 10⁵ ओवर 60. ठीक है, 10 point something आ जाएगा आपका. जो भी आ गया इंटू 10⁴. ये बस अप्रोक्सीमेशन बता रही हूं आपको मैं. तो 1 ग्राम इतनी एनर्जी रिलीज कर रहा है, तो इतने ग्राम मतलब अगर इतने जाउल के कॉरेस्पॉन्डिंग इतना मास है, तो 10.3 × 10⁴ जाउल के कॉरेस्पॉन्डिंग कितना मास होगा, और ये पर सेकेंड होगा हमारा. ठीक है, सो अगेन यूनिटरी मेथड. So solve this and that will give you the answer. That will give you
mass of required mass per second. ये 10.5 आ जाएगा ना आपको. तो 10.5 ओवर 4, बस ये आपका मास आ जाएगा इन वन सेकेंड, पर सेकेंड आ जाएगा रेट. कोई डाउट यहां तक? यस स्टूडेंट्स, एनी डाउट अप टिल हियर? लेट्स सी सेकेंड क्वेश्चन. What amount of heat must be supplied to 2×10⁻⁻² kg of nitrogen at room temperature to raise its temperature by 45 degrees Celsius at constant pressure? Molecular mass of nitrogen is given and gas constant value is also given. ठीक है, तो इसमें just हमें क्या करना है, what amount of heat Q निकालना है. सप्लाइड टू 2×10⁻⁰. अब ये गैस है तो यहाँ पे मोलर स्पेसिफिक हीट यूज होगी. वहां पहले केस में वाटर था, ठीक है, हियर वी आर यूजिंग गैस. तो इसलिए मोलर स्पेसिफिक हीट एट कॉन्स्टेंट प्रेशर सीपी की टर्म्स में आपको क्यू का फॉर्मूला अप्लाई करना है. कौन बताएगा कौन सा फॉर्मूला आई एम टॉकिंग अबाउट? यस, विच फॉर्मूला आई एम टॉकिंग अबाउट? स्टूडेंट्स रेज हैंड. Which formula? No idea. हमने किया था ना Q is equal to n Cp dT. वो formula use होगा. Let me note down the values. Then I'll stop sharing the screen. Note down the values. First of all, you also note down all the values that are given in the question. 2×10⁻²² kg is given mass of nitrogen and temperature change is 45 degrees Celsius. If they are saying that temperature changes by 45 degrees Celsius, that means this is change in temperature already given to you. Change in temperature is already given to you. ठीक है, दिस इज डेल्टा टी इटसेल्फ. सीपी निकालनी है हमें. व्हाट हीट वी आर टू कैलकुलेट. अब सीपी बताओगे आप, नाइट्रोजन क्या है? नाइट्रोजन इज डायटोमिक गैस, तो इसका सीपी कितना होगा? हमने गामा निकाला था ना. गामा क्या था डायटोमिक गैसेस का? गामा कितना था? डू यू रिमेंबर? डायटोमिक गैसेस का जो गामा था दैट वाज 7/5 और गामा इज आल्सो सीपी बाय सीवी. ठीक है, और इसका मतलब हमने 7/2/5/2 किया होगा. तो सीपी फॉर डायटोमिक गैस इज 7/2. सीपी फॉर डायटोमिक गैस ये आपको गिवन नहीं है, ये आपको खुद से मेकआउट करनी पड़ेगी. ठीक है, तो यहां से आपके पास 7/2 ही आ गया. सो डेल्टा क्यू इज एन सीपी डीटी, डीपी और डेल्टा डी वॉट एवर. अब एन नंबर ऑफ मोल्स भी निकालना पड़ेगा. गिवन मास ओवर मॉलिक्यूलर मास. गिवन मास इज 2×10⁻², एंड मॉलिक्यूलर मास इज 28 kg. एक बार स्टेटमेंट देख लूं. ट्वेंटी एट ग्राम होता है ना, तो आपको उसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा. तो ये नंबर ऑफ मोल्स आ गए. सो पुट दिस एन हियर, सीपी हियर, डीटी इज ऑलरेडी गिवन टू यू, फाइंड दिस अमाउंट ऑफ हीट.
तो इस तरह से देखिए, क्वेश्चन देखने में बहुत सिंपल है कि आपको कुछ करना ही नहीं है, बट आपको पहले नंबर ऑफ मोल्स भी निकालने पड़े हैं इसमें, और इसमें सीपी भी आपको खुद से सॉल्व करना पड़ेगा। एक और तरीका बताती हूँ सीपी निकालने का। लॉ ऑफ इक्विपार्टिशन ऑफ एनर्जी किया था, फॉर डायटोमिक गैस डिग्रीज ऑफ फ्रीडम आर 5, देर आर 5 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम। तो सबसे पहले हम अगर निकालें टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम इज नंबर ऑफ डिग्रीज ऑफ फ्रीडम इंटू नंबर ऑफ एटम्स इंटू एनकेटी, तो उसके हिसाब से 5/2 आरटी, एन के जो होता है वो होता है आर, गैस कांस्टेंट, आरटी बनता है, ठीक है। ये आपका सी वी होता है, मतलब डी यू होता है, तो सी वी इज डी यू बाई डी टी, ये आ जाता है 5/2 आर। और मेयर्स फॉर्मूला से सीपी होता है सी वी प्लस आर, सो 5/2 आर प्लस आर, दिस बिकम 7/2 आर। एक मिनट, यहाँ पे आर भी लगाइए, तो सीपी आपका 7/2 आर है। सो दिस इज वन ऑफ द मेथड्स टू कैलकुलेट सीपी एंड सीवी। कोई भी गैस दी हो तो आप सीपी सीवी ऐसे निकाल सकते हो, लाइक हमने नाइट्रोजन के लिए निकाली, ऐसे ही आप किसी के लिए भी निकाल सकते, ठीक है, क्लियर है आपको? या फिर ये राउंड अबाउट एक यहां से अप्रोक्सीमेशन आ जाती है आपके पास, पर यहाँ पे आर भी होता है, आर भी कैंसल आउट होता है, ठीक है। चलिए, सो दिस वाज अ वेरी गुड क्वेश्चन, थॉट प्रोवोकिंग क्वेश्चन। 12.3 नाउ, एक्सप्लेन व्हाई टू बॉडीज एट डिफरेंट टेम्परेचर्स T1 T2 इफ ब्रॉट इन थर्मल कॉन्टैक्ट Do not necessarily settle to the mean temperature T1 plus T2 divided by 2. Yes, कौन बताएगा इसका reason? अगर हम thermal contact में भी लाएं दो bodies को जिनका different temperatures है, तो जरूरी नहीं कि वो mean temperature पे set होंगी, T1 plus T2 divided by 2. What is the reason behind this, anyone? Yes, बच्चे कोई reason बता सकता है इसका, सोचो। When you nowadays you are using water from geyser, that is about 80 degrees Celsius, and when you mix it with tap water, do you find the temperature of water equal to exactly the average of the two temperatures? You notice it and then we will discuss. ठीक है? B है, coolant in a chemical or nuclear power plant should have high specific heat. आपको पता है कि liquid sodium या हैवी वाटर यूज होता है एज कूलेंट इन न्यूक्लियर पावर प्लांट। न्यूक्लियर पावर प्लांट, यू मस्ट हैव स्टडी न्यूक्लियर रिएक्टर आल्सो इन केमिस्ट्री। तो कौन बताएगा, वो जो सोडियम यूज करते हैं एज कूलेंट, तो उसकी हाई स्पेसिफिक हीट क्यों होनी चाहिए? बहुत ही ये जनरल क्वेश्चन है रिलेटेड टू कॉमन सेंस। कौन बताएगा कि क्यों उसकी हाई स्पेसिफिक हीट होनी चाहिए कूलेंट की? बच्चे यू हैव टू पार्टिसिपेट इन द डिस्कशन, ओनली देन यू विल लर्न। बताइए, डोंट कीप क्वाइट, यू वट एवर कम्स टू योर माइंड यू शुड टेल फर्स्ट वेदर इट इज राइट और रॉन्ग। यस काव्या, बोलो। मैम, इट माइट बी बिकॉज हीट दैट इज ऑब्जर्व्ड बाय सब्सटेंसेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्पेसिफिक हीट। नहीं, इस ये तो चलो फैक्ट हो गया, आपका मीनिंग क्या आपको समझ में आया इस? क्या होगा मीनिंग वाइज, बताइए, समझाइए इन सिंपल लैंग्वेज। सिंपल लैंग्वेज में देखो, ये न्यूक्लियर रिएक्टर का जो चैम्बर होता है, यू कैन हैव एन आइडिया कि उसमें कितनी ज्यादा हीट जो है रिलीज होती है। यस जतिन, बताओ। वो लिक्विड सोडियम की जो हीट कैपेसिटी अगर ज्यादा होगी तो वो ज्यादा हीट अब्सॉर्ब करेगा, तो वो कूल्ड हो जाएगा न्यूक्लियर रिएक्टर। यस, एंड लिक्विड सोडियम आल्सो हैज हाई बॉइलिंग पॉइंट, तो ये वहां पे बॉइल भी नहीं होता, और इसकी हाई स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी से
इतनी ज्यादा हीट जो न्यूक्लियर एनर्जी का आप आइडिया लगा सकते हो कितनी ज्यादा वहां पे एनर्जी या हीट एनर्जी रिलीज होती है न्यूक्लियर चैम्बर में. तो वी नीड सच अ लिक्विड दैट हैज हाई बॉइलिंग पॉइंट एंड वेरी हाई स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सो दैट इट कैन एब्जॉर्ब एनी अमाउंट ऑफ हीट विदाउट बॉइलिंग. तो इतनी सारी हीट को फिर वो हीट एक्सचेंजर में ट्रांसफर करता है और वहां पे जो वाटर होता है इट स्टार्ट्स बॉइलिंग एंड स्टीम इज प्रोड्यूस दैट इज यूज्ड टू रन टर्बाइन्स, टर्बाइन्स रन जनरेटर एंड देन इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूस्ड. ठीक है, तो इतनी ज्यादा हीट को एब्जॉर्ब करने के लिए हाई स्पेसिफिक हीट का ही लिक्विड हमें चाहिए यहाँ पे. सी पार्ट इज एयर प्रेशर इन अ कार टायर इंक्रीजेस ड्यूरिंग ड्राइविंग. व्हाई? बिकॉज यू कैन से दिस इज एन एडियाबेटिक फिनोमिना. ठीक है, एडियाबेटिक फिनोमिना है तो हमारी हीट चेंज अलाउड नहीं होनी चाहिए. वो इंसुलेटिंग होता है, रबर का टायर है वो इंसुलेटेड होता है. ठीक है, तो उससे क्या होता है कि हीट एक्सचेंज हमारा अलाउड नहीं है. तो प्रेशर, वैसे भी आप यहाँ पे लॉ भी अप्लाई कर सकते हो, अगर हमारा हीट एक्सचेंज यहाँ पे अलाउड नहीं है तो क्या होता है कि वॉल्यूम कम हो जाता है ड्यूरिंग ड्राइविंग. वॉल्यूम कम हो गया तो अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ प्रेशर विल इंक्रीज, प्रेशर ज्यादा हो जाए. ठीक है, तो ये रीजन होता है. एयर प्रेशर इन अ कार टायर इंक्रीजेस ड्यूरिंग ड्राइव. डी है क्लाइमेट ऑफ हार्बर टाउन इज मोर टेम्परेट देन दैट ऑफ अ टाउन इन अ डेजर्ट एट द सेम एम्पलीट्यूड. ये बस आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी से रिलेट कर सकते हो. ठीक है, कि वहां पे ज्यादा टेम्परेट क्लाइमेट क्यों होता है हार्बर के पास, क्योंकि रिलेटिव ह्यूमिडिटी की वैल्यू ज्यादा होती है, वहां पे एयर में ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है और डेजर्ट में ड्राइनेस, ड्राई वेदर ज्यादा हो. तो अमाउंट ऑफ वाटर वेपर से बस आप इसको रिलेट करो. क्वेश्चन नंबर 4, अ सिलेंडर विद अ मूवेबल पिस्टन कंटेन्स 3 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन एट स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर. The walls of cylinder are made of heat insulator and the piston is insulated by having a pile of sand on it. वही उसके ऊपर sand रख दिया, extra weight रख दिया कि वो expand नहीं हो पाए. By what factor does the pressure of gas increase if the gas is compressed to half its original volume? ठीक है, तो सबसे पहले process identify करिए कि कौन सा है. The walls of cylinder are made up of heat insulator and piston is also insulated. इसका मतलब ये कौन सा process carry out किया जा रहा है? Adiabatic process. Isothermal process में तो conducting walls चाहिए होती हैं, ये adiabatic process carry out कर रहे हैं. और adiabatic process की equation क्या होती है? PV raised bar gamma is a constant. हमें change in volume दिया हुआ है कि volume half कर दिया compress करके, हमें प्रेशर का आइडिया लगाना है. अब गैस कौन सी है पहले ये देखते हैं, क्योंकि वी नीड गामा आल्सो. अ सिलेंडर विद अ मूवेबल पिस्टन कंटेन्स 3 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन. ठीक है, तो गैस कौन सी है? हाइड्रोजन गैस है यहाँ पर. ठीक है, हाइड्रोजन इज अगेन डायटोमिक गैस. तो गामा क्या है? हाइड्रोजन गैस का गामा इज 7/5. गामा फॉर हाइड्रोजन इज 7/5 एंड दिस इज एन एडियाबेटिक प्रोसेस. ठीक है, न्यू वॉल्यूम इज हाफ ऑफ द प्रीवियस. सो P1V1 रेस्ट पार गामा इज P2V2 रेस्ट पार गामा. P2/P1 will be V1/V2 raised to power gamma. अब हमें V2/V1 दिया हुआ है 1/2. So what is V1/V2? 2 raised to power gamma. तो ये आपका new pressure आ जाएगा in terms of previous pressure, that is 2 raised to power 7/5. देख लीजिए का डाउट है तो. एडियाबेटिक प्रोसेस हमने आइडेंटिफाई किया, कहीं वर्ड नहीं लिखा हुआ एडियाबेटिक. आपको खुद को ही आइडेंटिफाई करना है कि विच प्रोसेस इज दिस. ठीक है, तो ये एडियाबेटिक प्रोसेस चल रहा है यहाँ पे. एनी डाउट इन दिस क्वेश्चन?
चलिए नेक्स्ट है आफ्टर दैट 12.5 क्वेश्चन नंबर 12.5 इन चेंजिंग द स्टेट ऑफ अ गैस एडियाबेटिकली फ्रॉम एन इक्विलिब्रियम स्टेट ए टू अनदर इक्विलिब्रियम स्टेट बी एन अमाउंट ऑफ वर्क 22.3 जूल इज डन ऑन द सिस्टम ये एक साइन कन्वेंशन होती है कि वर्क डन बाय द सिस्टम इज पॉजिटिव वर्क डन ऑन द सिस्टम इज नेगेटिव तो वर्क डन बाय कब होगा जब गैस एक्सपैंड होगी वो पिस्टन को खुद प्रेस करेगी तो नाउ वर्क इज डन बाय द सिस्टम और वर्क डन ऑन द सिस्टम कब होगा जब हम गैस को कंप्रेस करते हैं देन वर्क इज डन ऑन द सिस्टम तो वर्क डन ड्यूरिंग एक्सपेंशन इज टेकन टू बी पॉजिटिव एंड वर्क डन ड्यूरिंग कंप्रेशन इज टेकन टू बी नेगेटिव ये साइन कन्वेंशन है इफ गैस इज टेकन फ्रॉम स्टेट ए टू बी वाया प्रोसेस इन विच नेट हीट एब्जॉर्ब्ड बाय द सिस्टम इज 9.35 कैलोरीज हाउ मच इज द नेट वर्क डन बाय सिस्टम इन द लैटर केस ठीक है दो बार यहाँ पे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स अप्लाई होगा ठीक है तो इन द फर्स्ट केस डी डब्ल्यू नोट करिए वर्क डन कितना है 22.3 जाओ ठीक है वो स्टेटमेंट पढ़िए ध्यान से क्या है इन चेंजिंग द स्टेट ऑफ अ गैस एडियाबेटिकली तो पहले केस में एडियाबेटिकली गैस को हम स्टेट चेंज कर रहे हैं वर्क डन इतना है ऑन द सिस्टम तो इस केस में डी क्यू आपका जीरो हो जाएगा सो इन द फर्स्ट केस डी क्यू इज जीरो एंड डी डब्ल्यू इज 22.3 जूल सो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स डी क्यू इज डी यू प्लस डी डब्ल्यू यहां से आपके पास डी यू आ गया और वर्क डन नेगेटिव है क्योंकि वर्क इज डन ऑन द सिस्टम ठीक है इसका मतलब गैस को कंप्रेस किया जा रहा है सेकेंड केस में देखते हैं क्या सिचुएशन नाउ इफ द गैस इज टेकन फ्रॉम स्टेट ए टू बी वाया प्रोसेस इन विच नेट हीट एब्जॉर्ब्ड बाय द सिस्टम इज 9.35 कैलोरी अब सेकेंड केस में हीट एब्जॉर्ब्ड है 9.35 कैलोरी हाउ मच इज द वर्क डन एंड 1.1 कैलोरी की वैल्यू दी हुई है 4.19 जूल इन द सेकेंड केस दे आर गिविंग द अमाउंट ऑफ हीट 9.35 कैलोरी जिसको आप पुट करोगे 4.9119 जूल ये आपकी अमाउंट ऑफ हीट आ गई जूल और अब आपने न्यू वर्क डन निकाला इंटरनल एनर्जी तो सिस्टम तो वही है तो इंटरनल एनर्जी आपने निकाल ली है वो यहाँ पे पुट करेंगे सो वंस अगेन यू विल अप्लाई फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स एंड फाइंड दैट न्यू वर्क डन सो सॉल्व दिस एंड फाइंड डी डब्ल्यू डैश नेक्स्ट क्वेश्चन असाइनमेंट ले लो नेक्स्ट क्वेश्चन आप खुद करोगे वी विल डिस्कस टुमारो नेक्स्ट क्वेश्चन यू विल ट्राई योर सेल्फ नंबर नोट कर लीजिए 12.6 ये आप करेंगे इसी टाइप का है बाकी फिर हम कल करते हैं बस तीन चार क्वेश्चन रह गए इसके ये कल करते हैं देन वी विल स्टार्ट विद ऑसिलेशन साथ ही हम ऑसिलेशन स्टार्ट कर देंगे सो सी दिस फर्स्ट ऑफ ऑल इज दिस क्लियर 12.6 इज असाइनमेंट क्वेश्चन यू विल डू इन असाइनमेंट फाइल एनी डाउट इफ यू हैव यू कैन आस्क नाउ कोई डाउट नहीं है स्टूडेंट्स